ये है बीजीए केबल। कंप्यूटर डेस्कटॉप पीसी में ठीक से कनेक्ट नहीं होता है, तो ये ठीक कैसे करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसको रिफरिंग करने के लिए आपके पास एक ब्रश होना चाहिए और थिनर और क्लीनर। तो ये सब नहीं है तो पेट्रोल से काम हो जाएगा। ये जो केबल है ना, उसके अंदर कोई तरीका पिन होती है। तो क्या होती है, पिन में कुछ कार्बन लग जाती है, यानी कि मामर लगती है। तो इसमें थोड़ा पेट्रोल डाल के हल्का से ब्रश कर लेना ताकि वो फ्रेश हो जाए। अच्छा से ब्रश कर लेना। एक बात ध्यान देना, ब्रश करते टाइम आप एक बात पूरा ध्यान रखना कि इसके अंदर जो पिन है ना, वो पिन इधर उधर ना हो जाए। सॉफ्टली उसको साफ़ करना पड़ेगा। पेट्रोल लगा के देख के हल्का से साफ़ कर देना। आपको एक रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करें, और यूट्यूब पे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें प्लीज़।